नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। मैं आज आपको दलिया फ्राई बनाना सिखाने जा रही हूँ। दलिया फ्राई बनाने के लिए सबसे पहले हमें कढ़ाई में जीरा डालना होगा। थोड़ा सा थोड़ा सा जीरा ही और थोड़ा सा घी। अब थोड़ा सा हींग भी डालते हैं। और सबसे पहले अपन डालेंगे थोड़ा सा कटा हुआ बारीक लहसुन। उसको हल्का होने सीखने के बाद अपन उसमें डालेंगे अदरक का कटा हुआ। अदरक अदरक और लहसुन दोनों पक जाने चाहिए, हल्के ब्राउन होने तक इनको पकाएं। फिर उसके बाद अपन हरी मिर्ची डालेंगे बारीक कटी हुई। हाँ, इसमें प्याज जो है सबसे आखिरी में डालना है। पहले हमें लहसुन, अदरक और मिर्च को अच्छे से फ्राई कर लेना है। उसके बाद इसमें हमें प्याज डालना है। बारीक कटा हुआ आलू डालेंगे इसके बाद अपन। बहुत सिंपल ही बन जाता है। जनरली क्या होता है, जैसे कोई हॉस्पिटलाइज है और उनको डॉक्टर बोलते हैं कि आपको मूंग की दाल का दलिया खाना है, तो उसमें आप खा नहीं सकते, बहुत ही अनटेस्टी लगता है। तो उसी दलिए को अगर हम इस तरीके से फ्राई कर लें तो प्रॉब्लम कुछ नहीं होगी, लेकिन टेस्टी लगने लगेगा, आप इजीली खा पाएंगे। बुखार में या आप हॉस्पिटल में एडमिट हैं या कहीं पर भी, तो पेशेंट को बजाय सादा दलिया देने के अगर हम ये दलिया देते हैं तो ये वो इजीली खा भी पाएंगे। और ऐसा कुछ इससे नुकसान वाली बात भी नहीं है। लगभग लगभग ये सेहत के लिए फायदेमंद ही। थोड़ा सा तेल की जगह घी का अगर यूज करें तो ज्यादा बेहतर रहेगा। हमने इसमें आलू डाले हुए हैं काट के बारीक। आप चाहें तो इसमें सब्जियां भी मिला सकते हैं, पत्ता गोभी वगैरह, मटर, गाजर, कुछ भी। तो आपका टेस्ट और भी बेहतर हो जाएगा। अब इसमें हमें प्याज डाल देना है। आलू चूंकि पूरी तरीके से फ्राई हो चुके हैं और अब हम प्याज डालेंगे। प्याज को धीरे धीरे फ्राई करेंगे ब्राउन होने तक। दोस्तों, इसको हम रेगुलर यूज में भी खा सकते हैं, सुबह के नाश्ते में, या बच्चों को भी दे सकते हैं। हल्का फुल्का खाना कभी भी हो, ये बढ़िया फायदेमंद चीज है। इसको जरूर यूज करें। और इसके साथ ही इसको खाने से आपको एक्स्ट्रा कैलोरी नहीं मिलती, वजन बढ़ने का खतरा नहीं होता, और ये बहुत जल्दी बन जाता है, फास्ट फूड का काम करता है। आप कभी भी अचानक सडनली तो हल्की फुल्की भूख लगने पर कभी भी इसको बना सकते हैं और खा सकते हैं। तो देखिए, हमारा मसाला लगभग लगभग रेडी हो चुका है। अब इसमें हम बाकी के मसाले डालेंगे। धनिया पाउडर डाला, हल्दी ग्रीन चिली डालना है किसी को। और रेड चिली। ये भी आप ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हैं, अदरवाइज ना डालें। गरम मसाला हल्का सा गरम मसाला। और ये हमारा बनाया हुआ मूंग की दाल और दलिया। और ये जो है, ये आपका पहले से ही तैयार मूंग की दाल और दलिया का मिक्सअप है। इसको हमें इस मसाले में डालना होगा। तो ये आपका दलिया फ्राई, दलिया विथ मूंग दाल रेडी हो जाएगा। इसको हम इस दलिए को बनाने के लिए हमने गर्म पानी दिया था और इसमें नमक डाल के इसको उबाल लिया। तो ये आपका दलिया फ्राई रेडी है। आइए इसको सर्व करते हैं। दोस्तों, ये हो गया आपका दलिया फ्राई रेडी। इसको आप
कभी भी यूज कर सकते हैं अपने जनरल खाने में, या किसी पेशेंट के लिए, या बच्चों को खिलाने के लिए। ये हर तरीके से सेहतमंद है, कोई नुकसानदायक नहीं है और जल्दी बन जाता है, सबसे अच्छी बात। तो दोस्तों, और खास बात इसमें यह भी है कि इससे वजन नहीं बढ़ेगा, आप जितना चाहे उतना खा सकते हैं इसको पेट भर के। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करें, सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।